अस्सलामुअलैकुम। लाइला कुकिंग किचन में खुश आमदीद। चलिए देखते हैं तरकीब। थोड़ा सा धनिया, थोड़ी सी हरी मिर्च, प्याज, थोड़ा सा नमक डालकर पीस लें। गोश्त में अदरक लहसुन पेस्ट, हल्दी, नमक, गरम मसाला डालकर गलाइए। जो हमने पेस्ट बनाया था इसमें दही और दूध, गोश्त शामिल करें। अब चाहे तो इसमें खुश्क मसाले शामिल कर सकते, मैं नहीं शामिल की। 30 मिनट रख दे। घी डालकर गोश्त को फ्राई कर दे। पेस्ट डालकर लो आंच पे 10 मिनट पकाएं, फिर गोश्त शामिल करें। अगर आपको पसंद है तो कोसे की भाप दें। आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।